आपको कभी पता नहीं चला कि अप्रैल 1994 से अंटार्कटिका में सभी कुत्तों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। यह प्रतिबंध इस चिंता के कारण लगाया गया था कि कुत्ते सील में बीमारियां फैला सकते हैं। फ्लिंटस्टोन्स 30 वर्षों तक सबसे ज्यादा मुनाफा कमाने वाली नेटवर्क कार्टून फ्रेंचाइजी थी। 2019 तक साइट माइस्पेस पर अभी भी हर महीने 8 मिलियन विजिटर आते हैं। लोग अपनी नींद में छींकते नहीं हैं क्योंकि उनका मस्तिष्क रिफ्लेक्स को बंद कर देता है। आपकी नाक हमेशा आपको दिखाई देती है। आपका दिमाग अनकॉन्शियस सिलेक्टिव अटेंशन नामक प्रक्रिया के जरिए इसे अनदेखा कर देता है। अगर आप इस तरह के कुछ नए तथ्य जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें।